क्या कभी सोचा है कि लोग नींद में खर्राटे क्यों लेते हैं? तो आइए 3D एनिमेशन से इसके पीछे की साइंस को समझते हैं। दरअसल जो लोग नींद में खर्राटे लेते हैं उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही होती है, जिसे OSA यानी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया कहा जाता है। इन लोगों में होता ये है कि नींद में गले के मसल्स, सॉफ्ट टिश्यूज, जबान और सॉफ्ट पैलेट रिलैक्स होते हैं। मोटे लोगों में फैट डिपोजिशन की वजह से जो श्वसन मार्ग है वो छोटा हो जाता है या तकरीबन बंद हो जाता है, जिसकी वजह से सांस थोड़ी देर के लिए रुक जाती है और हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। दूसरे कॉजेस OSA के हैं और अक्सर जो लोग मोटे होते हैं या जिनका वजन ज्यादा होता है वही लोग नींद में खर्राटे लेते हैं। देखा जाए तो ऐसे लोगों की अक्सर हम हंसी उड़ाया करते हैं, सही बात है, लेकिन ये एक सीरियस बात है। अगर आपको बता दूं तो जो मशहूर सिंगर बप्पी लहरी थे, उनका जो देहांत हुआ था या मौत हुई थी वो इसी वजह से हुई थी।